Nokia 6.1 Plus बहुत ही सुंदर फोन है, बाहर से ग्लास एंड मेटल सैंडविच। तो ये अंदर से कैसा दिखता है और इस फोन को कैसे रिपेयर करें, आइए देखते हैं। स्टे ट्यून्ड। हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है। मैं हूं मिस्टर टेक एके मोहित और इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो यार, जल्दी से जाओ नीचे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओ, ऑल पे क्लिक करके। इससे आप अपडेटेड होगे टेक्नोलॉजी की दुनिया में और देख पाओगे मेरे ऑसम न्यू टेक वीडियोस। तो चलो, बहुत हो गई बातें, अब चलते हैं डेस्क पे और करते हैं इस फोन का टीयर डाउन। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि ये फोन परफेक्टली फाइन काम कर रहा है और टीयर डाउन करने के बाद भी करेगा। तो टीयर डाउन स्टार्ट करने से पहले हम टर्न ऑफ करते हैं इस फोन को, क्योंकि किसी भी पेशेंट का ऑपरेशन करने से पहले हमको उसको एनेस्थीसिया देके सुलाना पड़ता है, ताकि ऑब्वियसली पेशेंट अपने बॉडी पार्ट्स निकलते देख डर ना जाए। तो बहुत बैड जोक था, इसके लिए लाइक तो बनता है। वैसे यहाँ पे मैं इस केस में कुछ शॉर्ट सर्किट ना हो इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूँ। तो इस पर्टिकुलर फोन में टीयर डाउन की शुरुआत होती है इसके बैक ग्लास पैनल को बॉडी से अलग करके, जो कि चिपका रहता है बॉडी से स्ट्रॉन्ग एडहेसिव्स के वजह से। तो जैसा कि हमारे जेरी भैया ने कहा है कि ग्लास होता है ग्लास और ग्लास टूटता है, तो थोड़े से भी प्रेशर से ये चटक सकता है। तो इसलिए आपको इसको खोलते वक्त काफी अच्छे से केयर करनी पड़ेगी। तो इसके अंदर के स्ट्रॉन्ग एडहेसिव्स को लूज करने के लिए आपको जरूरी होगी एक हीट गन, जो कि आपकी हेल्प करेगी एडहेसिव्स की स्ट्रेंथ को लूज करने के लिए। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप हेयर ड्रायर से भी काम चला सकते हो, पर आपको फोन हीट करने के लिए ज्यादा टाइम लग जाएगा। तो हम इसको खोलने के लिए 1 बाय 1 हर एक साइड से उतना ही गर्म करेंगे जितने तक आप ग्लास को छू सको और आपको जले नहीं। फिर जैसे ही हम एक साइड को हीट अप कर लेंगे, हमको तुरंत बड़ी केयर के साथ पिक या किसी भी फ्लेक्सिबल प्लास्टिक को इंसर्ट करना पड़ेगा, ताकि ठंडा होने के बाद ग्लू वापस बॉडी से ना चिपके। और अगर इन सब चीजों से शुरुआत में नहीं निकल पा रहा है तो आप सीधे अपने नाखूनों का इस्तेमाल कर सकते हैं देसी तरीके से। तो जैसे ही थोड़ा सा गैप बन जाए, आप अपने पिक को लेकर धीरे धीरे ग्लू को स्लाइस करो, पर यह ध्यान रहे कि आप अपने पिक को ज्यादा अंदर मत ले जाओ, ताकि अंदर के नाजुक पार्ट्स भी साथ में स्लाइस ना हो जाए। और स्पेशली फोन के राइट साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर की रिबन केबल है, तो स्पेशली राइट साइड में ज्यादा डीप मत जाना। फिर दूसरी साइड में बढ़ने से पहले गैप बनाए रखने के लिए आप उस साइड पे कोई भी पिक या पेपर कार्ड्स, कुछ भी फ्लेक्सिबल और नॉन कंडक्टिव चीज को बीच में डाल दो। फिर ऐसे ही सेम आपको बाकी और साइड्स के लिए भी करना है। तो जैसे ही आप सारे ग्लू को स्लाइस कर दोगे तो अपने आप ग्लास बॉडी से अलग हो जाएगा। तो अब यहाँ पे आपको एक्सट्रीम केयर करने की जरूरत है, क्योंकि फिंगरप्रिंट की रिबन केबल अभी भी ग्लास बैक पैनल से मेन बोर्ड पे अटैच्ड है। तो जैसे ही रिबन केबल कुछ ऐसे तरीके से फ्री हो जाए, आपको ग्लास को कुछ ऐसे रेस्ट करवाना है जिससे मेन बोर्ड के सारे स्क्रूज आपको दिखने लगे। तो आपको इन 9 स्क्रूज को खोलने के लिए चाहिए होगा एक T4 हेड का स्क्रू ड्राइवर। और टेंशन वाली बात नहीं है, सारे स्क्रूज सेम टाइप और सेम साइज के हैं, तो आप कहीं पे भी उसको एक जगह पे सेफली रख सकते हो, पर आपको ऑर्डर में रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अब आपको सारे स्क्रूज को खोलना है। बस ये ध्यान रहे कि आपका ग्लास बैक अपनी जगह से हिले नहीं, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो रिबन केबल फिंगरप्रिंट की टूट सकती है। क्योंकि ज्यादातर रिबन केबल एक नॉर्मल पेपर जितनी नाजुक होती है, तो आसानी से टूट सकती है। इसलिए मैं आपको इतनी ज्यादा एक्स्ट्रा केयर करने की सलाह दे रहा हूँ। उसके बाद जैसे ही आप सारे स्क्रूज को खोल दो, तो अब आपको मेन बोर्ड का ये टॉप कवर हटाने के लिए एक कोई भी शार्प ऑब्जेक्ट लेके, जैसे मेरे पास यहाँ पे ट्वीजर्स है, तो इस पोर्शन में आपको हल्का सा ट्वीजर से एक लेवरेज देना होगा, जिससे ये टॉप कवर अपने आप पॉप आउट हो जाएगा उस साइड से। तो ये आपका टॉप कवर जिस पे गोल्डन कॉन्टैक्ट पैड्स है, जिससे फोन का ईयरपीस कनेक्ट करता है मेन बोर्ड से। तो अब आपको कुछ और करने से पहले सबसे पहले बैटरी के कनेक्टर को डिस्कनेक्ट करना चाहिए, ताकि बाकी चीजें हटाते हुए कुछ शॉर्ट सर्किट ना हो। और इसको आपको किसी भी नॉन कंडक्टिव चीज से हटाना है, जैसे कि कोई भी प्लास्टिक ट्वीजर्स, या मेरी तरह सीधे अपनी उंगली से भी आप हटा सकते हो, पर थोड़ा ध्यान रखते हुए। तो अब चूंकि हमारी बैटरी डिस्कनेक्ट हो गई है मेन बोर्ड से, तो अब हम सेफली डिस्कनेक्ट कर सकते हैं फिंगरप्रिंट सेंसर के कनेक्टर को। और इस पॉइंट पे फाइनली आप ग्लास बैक पैनल को अलग रख सकते हैं बॉडी से। अब उसके बाद ये चीज मुझे पहले करनी थी और मैं भूल गया। अब आप इस मेन बोर्ड को हटाने से पहले सिम ट्रे को निकाल लीजिए, और ये स्टेप आप टीयर डाउन से पहले भी कर सकते हैं। अब उसके बाद आपको मेन बोर्ड से जुड़ी सारी रिबन केबल्स को डिटैच करना है। जैसा कि मैं आपसे पहले ही कह चुका हूँ कि आपको इन रिबन केबल्स के साथ बड़ी केयर के साथ पेश आना होगा। तो सबसे पहले हम डिटैच करेंगे मेन टू सब बोर्ड कनेक्टर को, उसके बाद फिर करेंगे फ्रंट कैमरा के कनेक्टर को, फिर हम निकालेंगे डिजिटाइजर के कनेक्टर को, फिर उसके बाद निकालेंगे
डिस्प्ले के कनेक्टर को। उसके बाद हम फाइनली डिस्कनेक्ट करेंगे इस राउंड एंटीना वायर को, जो कि वाईफाई और मोबाइल नेटवर्क्स को नीचे सब बोर्ड में लेके जाती है फॉर नेटवर्क रिसेप्शंस। और एक चीज मैं आपको बता दूं, ये एंटीना वायर और इसका राउंड कनेक्टर बहुत ही डेलिकेट होते हैं, तो आपको इसको हटाते वक्त बहुत ही स्पेशल केयर करनी पड़ेगी ताकि वो टूटे नहीं। तो मेन बोर्ड निकालने से पहले हम बढ़ते हैं सब बोर्ड की तरफ। तो आपको यहाँ पे भी और 5 T4 स्क्रूज को खोलना पड़ेगा। उसके बाद आपको फिर से एक शार्प ऑब्जेक्ट से इस पोर्शन पे हल्का सा लेवरेज देना है, जिससे सब बोर्ड का टॉप कवर पॉप आउट हो जाए। तो इस टॉप कवर में भी आपको कुछ गोल्डन कॉन्टैक्ट पिंस दिखती है, जो कि बाकी चीजों को इंटरकनेक्ट करती है। मतलब यह है कि इस फोन के मेन और सब बोर्ड के टॉप कवर्स के बिना फोन अच्छे से काम नहीं करेगा, और आप इसके वजह से हमारे जेरी भैया के जैसे इस फोन को कंप्लीटली ट्रांसपेरेंट नहीं बना पाओगे। और हाँ, अगर आपको इस फोन को आगे ट्रांसपेरेंट होते हुए देखना है तो स्टे ट्यून्ड। उसके बाद आप सब बोर्ड से मेन टू सब बोर्ड रिबन केबल के दूसरे कनेक्टर को भी निकाल दीजिए। इससे आपकी मेन टू सब बोर्ड की रिबन केबल फ्री हो जाएगी फोन से, तो हम इसको अलग रख देते हैं। उसके बाद फिर आपको एंटीना वायर के दूसरे एंड के कनेक्टर को डिटैच करना है, और हाँ, अभी भी बड़े सावधानी से। तो अब एंटीना वायर भी फोन से फ्री होके दूर जा सकता है। उसके बाद सब बोर्ड को लिफ्ट करने के लिए आपको इस पोर्शन से बहुत हल्का लेवरेज देना है, ताकि फिर से सब बोर्ड उस एंड से लिफ्ट हो जाए। तो अब आप इस बोर्ड को कुछ इस तरीके से निकाल सकते हैं। तो ये है इसका USB Type-C चार्जिंग पोर्ट, और फिर आता है प्राइमरी माइक। तो जैसा कि मैंने आपको कहा था कि आपको एंटीना वायर और उसके कनेक्टर के साथ काफी ज्यादा स्पेशल केयर दिखानी पड़ेगी, और मैंने यहाँ नहीं दिखाई, जिससे वायर को तो कुछ नहीं हुआ, पर सब बोर्ड के एंटीना वायर का कनेक्टर टूट गया है, और अब ये बोर्ड वेस्ट हो चुका है, जिससे ये फोन अब नेटवर्क नहीं ले पाएगा। खैर, मैंने अपना सब बोर्ड खराब किया ताकि आपको ना करना पड़े, और आप इसके लिए स्पेशली काफी ज्यादा केयर के साथ काम करें, इसलिए मैं इतनी बार बार बोल रहा हूँ। तो लकीली मुझे ऑनलाइन थर्ड पार्टी रिप्लेसमेंट बोर्ड मिल गया है। तो ये मुझे मिला है 500 रुपए में, और यही सेम पार्ट रिप्लेस होने के लिए सर्विस सेंटर में 2500 के राउंड लगेगा। तो इस फोन के जितने भी रिप्लेसमेंट पार्ट्स मुझे ऑनलाइन मिलेंगे, सबके लिंक्स मैं आपके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वैसे तो मैं आपको ओरिजिनल पार्ट से रिकमेंड करूंगा, स्पेशली इस केस में, क्योंकि थर्ड पार्टी सब बोर्ड में कुछ आईसीज गायब है, जिससे मुझे ऐसा लगता है कि इसमें ओवर चार्जिंग प्रोटेक्शन नहीं है। इसका मतलब यह है कि आपका फोन 100% चार्ज होने के बाद भी ऐसा हो सकता है कि ऑटोमेटिकली चार्जिंग को स्टॉप ना करे, क्योंकि ओवर चार्जिंग से बैटरी को नुकसान होगा और वो फूल के फट भी सकती है। बाकी हम अगर इस प्लास्टिक हाउसिंग को निकाले कुछ इस तरीके से, तो आपको इसमें मिलता है मेन बॉटम फायरिंग स्पीकर, जिसके ये 2 गोल्डन कॉन्टैक्ट पैड्स है। तो अब हम बढ़ते हैं मेन बोर्ड की तरफ। तो इसको निकालने के लिए आपको हेडफोन जैक के थोड़े पास से हल्का सा लेवरेज देना पड़ेगा। उसके बाद मेन बोर्ड कुछ ऐसे डाउन मोशन के साथ निकलेगा। तो ये है आपका मेन बोर्ड, जिस पे कैमरास के नीचे यहाँ पे आपको डुअल LED फ्लैश मिलता है, और यहाँ पे हमारा एंडेंजर्ड स्पीशीज में आने वाला हेडफोन जैक। उसके फार एंड पे है सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन। उसके बाद यहाँ पे जहाँ कॉपर का पैड है हीट डिसिपेशन के लिए, इसके नीचे है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 635 प्रोसेसर, और बोर्ड के दूसरी तरफ आपको लेफ्ट साइड में मिलता है डुअल सिम हाइब्रिड सिम स्लॉट, और बोर्ड के साथ ही निकलेंगे इसके डुअल रियर कैमरास। तो वैसे दोनों कैमरा एक ही हाउसिंग में है, पर इनके अपने सेपरेट कनेक्टर्स है, जिनको मैं अभी निकाल रहा हूँ। तो इन कैमरास में ये है 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, और ये है 16 मेगापिक्सल का मेन कैमरा। और वहीं पे हम अगर बड़े फ्रंट कैमरा की तरफ, तो इसकी रिबन केबल बॉडी से चिपकी हुई है, तो इसको हमको बड़ी सावधानी से हटाना पड़ेगा, जिससे ये टूट ना जाए। उसके बाद जैसे ही बॉडी से रिबन केबल हटेगी, तो फ्रंट कैमरा फ्री हो जाएगा निकालने के लिए। तो ये छोटा सा क्यूट सा कैमरा है, एक 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर। उसके बाद मेन और सब बोर्ड के बीच में आपको मिलती है 3060 mAh की बैटरी, जो की बॉडी से चिपकी हुई है जेरी रिग एवरीथिंग की भाषा में 3 मैजिकल पुल टैब से, जिसको हम कुछ ऐसे खींचते हैं जिससे पूरा ग्लू बैटरी को बिना डैमेज किए अपने आप नीचे से हट जाता है, जो कि काफी स्मार्टफोन्स में नॉर्मल है और काफी अच्छी बात है। वैसे तो थियोरेटिकली सब अच्छे से काम करता है, पर रियल लाइफ में सारे टैब्स अपने आप बीच से टूट जाते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे साथ भी यहाँ पे ऐसा ही कुछ हुआ है। तो चूंकि मेरे पास अभी और मैजिकल पुल टैब्स नहीं है वापस से लगाने के लिए, तो मैं बैटरी को ऐसे ही रहने देता हूँ। तो अगर आप फोन के स्क्रीन को रिप्लेस करना चाहते हैं, तो हमने जिस पॉइंट तक अभी फोन को टीयर डाउन किया है,
उसके बाद आपको सिर्फ बैटरी को हटाना है और फिर स्क्रीन को फ्रंट से हीट करके प्राई आउट करके नए स्क्रीन को रिप्लेस करना है। तो चलो अब हम सारे पार्ट्स को रीअसेंबल करते हैं और देखते हैं कि फोन अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं। तो शुरुआत करते हैं लाउड स्पीकर की प्लास्टिक हाउसिंग को वापस अपने जगह डालने से। तो आपको हर कॉर्नर से इक्वल प्रेशर अप्लाई करना है जब तक वो एक क्लिक साउंड के साथ अपनी जगह करेक्टली रेस्ट नहीं कर लेता। और फिर आपको चार्जिंग पोर्ट के साइड की तरफ से पहले अंदर डालते हुए आपको सब बोर्ड को अपनी जगह पे रेस्ट करना है और फिर हर जगह से आपको हल्का सा प्रेशर अप्लाई करना है जिससे सब बोर्ड अपनी जगह पे सिक्योर हो जाए। उसके बाद आपको सब बोर्ड पे टॉप कवर लगाने से पहले वापस से सब टू मेन बोर्ड रिबन केबल को कनेक्ट करना है और फिर आपको एंटीना वायर को सब बोर्ड से सावधानी से कनेक्ट करना है। फिर एंटीना वायर को अपने छोटे से ग्रूव में रेस्ट करवाना है। उसके बाद आपको टॉप कवर को कुछ इस तरीके से वापस अपनी जगह पे लगाना है। फिर वापस से 5 स्क्रूज को टाइट करना है। उसके बाद सब बोर्ड से आगे बढ़ के चलते हैं मेन बोर्ड की तरफ। तो शुरुआत करते हैं डुअल रियर कैमरास को मेन बोर्ड से कनेक्ट करके। तो आपको दोनों कैमरास के इंडिविजुअल कनेक्टर्स को मेन बोर्ड पे फिट करना है। उसके बाद मेन बोर्ड को लगाने से पहले आपको फ्रंट कैमरा को अपनी जगह लगाना नहीं भूलना है। उसके बाद ये थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है, इसकी रिबन केबल का ये जो पार्ट है ये ग्लूड है, तो आपको इसको प्रॉपरली अलाइन करना है जिससे रिबन केबल पे होल और बॉडी पे होल परफेक्टली मैच करे। उसके बाद आपको इसका कनेक्टर थोड़ा सा ऊपर खींचना है जिससे वो मेन बोर्ड लगाते वक्त नीचे ना आ जाए। और हम मेन बोर्ड को लगाने से पहले नाजुक से एंटीना वायर को दूर कर लेते हैं ताकि कोई भी दिक्कत ना हो। उसके बाद मेन बोर्ड को अपनी जगह लगाते वक्त आपको जरूरी ध्यान रखना है कि कोई भी रिबन केबल मेन बोर्ड के नीचे ना आए। उसके बाद जैसे ही आप पक्का कर लो कि सारे कनेक्शंस में से कोई भी मेन बोर्ड के नीचे नहीं आया है तो अब आप फाइनली मेन बोर्ड को अपनी जगह पे लगा सकते हैं और उसको अच्छे से प्रेस करना है ताकि वो अपनी जगह पे सिक्योर हो जाए। फिर सारे रिबन केबल्स और एंटीना वायर्स के कनेक्टर्स को आपको ज्यादा प्रेशर ना अप्लाई करते हुए मेन बोर्ड से कनेक्ट करना है, पर आपको ये पक्का करना है कि वो सारे अच्छे से कनेक्ट हो जाए ताकि कोई भी लूज कॉन्टैक्ट ना हो। और चूंकि अभी मेन बोर्ड बस टिका हुआ है अपनी जगह पे और हमने कोई भी स्क्रू नहीं लगाया है तो आप इस टाइम पे सिम ट्रे को वापस लगा सकते हैं जिससे मेन बोर्ड बाकी काम करते हुए अपनी जगह से हिले नहीं या गिरे नहीं। और अब आप चाहो तो ग्लास बैग के एडहेसिव्स को रिप्लेस करना हो तो आप कर सकते हो, पर मेरा एडहेसिव अभी ठीक है तो मैं इसको रीयूज करूंगा। तो मैं इस पॉइंट पे रिकमेंड तो नहीं करता, पर आप बैटरी को कनेक्ट कर लीजिए क्योंकि फिंगरप्रिंट सेंसर को कनेक्ट करने के बाद आप बैटरी को कनेक्ट नहीं कर पाओगे। उसके बाद आपको फिंगरप्रिंट के कनेक्टर को पकड़ के ग्लास बैग को कुछ ऐसे होल्ड करना है और फिर फिंगरप्रिंट को कनेक्ट कर देना है। उसके बाद टॉप कवर लगाने से पहले अच्छा होता है कि एक बार फिर से सारे कनेक्शंस को चेक कर लिया जाए। उसके बाद टॉप कवर पहले राइट हैंड साइड से रेस्ट करेगा जिससे राइट पे उसकी क्लिप्स मेटल फ्रेम के अंदर चली जाए। फिर ऊपर से चलते हुए लेफ्ट हैंड साइड तक आपको इक्वल प्रेशर अप्लाई करना है जिससे क्लिक साउंड के साथ आपका टॉप कवर अच्छे से फिट हो जाए। और अब फाइनली आपको सारे स्क्रूज को वापस से टाइट कर देना है। अब उसके बाद आपको फिंगरप्रिंट के रिबन केबल का ये वाला पार्ट आपको टॉप कवर के इस ग्रूव में रेस्ट करना है जिससे ग्लास अपनी जगह पे अच्छे से चिपक जाए। जिससे क्या होता है कि पार्ट्स खराब होने का तो डर होता ही है, पर साथ में उसके जो एडिसिव्स है वो धूल जाने की वजह से काफी ज्यादा कमजोर हो जाते हैं जो ग्लास को अच्छे से फिर बाद में नहीं पकड़ पाते। उसके बाद चूंकि मैंने अपने ग्लास बैक पैनल के एडहेसिव्स को रीयूज करने का सोचा है तो अब हम फाइनली ग्लास को प्रॉपरली अलाइन करके बॉडी से चिपका सकते हैं। और अब हमारा टीयर डाउन फाइनली खत्म हो चुका है, तो देखते हैं कि ये फोन अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं। ओहो सॉरी, फोन की बैटरी पहले से ही लो थी और अब इसकी बैटरी डेड हो चुकी है, पर फिर भी इसका डिस्प्ले टर्न ऑन हो रहा है और लो बैटरी साइन को दिखा रहा है। तो इसका मतलब मैं समझूंगा कि हमारा टीयर डाउन सही रहा और उसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुई। तो बस आज इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लीव अ लाइक, अपने थॉट्स को कमेंट करो, इस वीडियो को शेयर करो और इतना सब कुछ कर ही लिया है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके टेक फैम का हिस्सा बन जाओ क्योंकि हम यूट्यूब की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टेक फैमिली बनने जा रहे हैं। मैं आपको मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।